दिखा रहे थे। देखो हमारे मकानों की हालत देखो, ये क्या हो रहा है, हमारे मकान गिर रहे हैं, ये सिर्फ हमारी इस रोड की वजह से गिर रहे हैं। क्यों गिर रहे हैं? लेकिन कि हमारे PWD वाले, PNGY वाले और जो एडमिनिस्ट्रेशन से हम ये कहते हैं कि हमारे मकानों को देखें, हमारी रोडों को देखें और हमारी हालत देखें, ये क्या हो रही है। सिर्फ ये रोड की वजह से हो रही है। हमारी रोड नामुकम्मल है, कहीं पुली नहीं है, जहाँ पुली की जरूरत है वहाँ पुली नहीं है, जहाँ नाली की जरूरत है नाली नहीं है। और ऐसे ही सिर्फ टाइम पास की और चले के अभी तक हमारी रोड कैसी है। और इधर से उधर देखें गवाए हमारा मोड़, ये हमारी एक मेन चौक है, दिगासन वाला मेन चौक है, इसमें देखें हालत क्या है। और ये हमारे मकान की हालत है, ये हमारे मकान की हालत है। देखें हमारा मकान, हमारे घर में माँ बहनें जितनी हैं यहाँ पे आके ये बारिश में हमारा मकान बचा रही है। हम क्या करेंगे, हमारे बाल बच्चा क्या करेगा और हमने कहाँ जाना है। मैं राजौरी एडमिनिस्ट्रेशन से और जितने भी दीगर हजरात, MLA साहब, कमर साहब और जितने बड़े बड़े लोग हैं उनमें से उनसे गुजारिश करता हूँ कि हमारी रोड की जाए और हमारे घरों का देखा जाए, हमारी पंचायत का देखा जाए। और मेरा ये सवाल है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन और मैं आपका मेज़बान राहिल गनी। इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल लेकर मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। जिस तरीके से 2 रोज़ कबल बारिशों का सिलसिला शुरू हुआ और आज बिलखुसूस जो आज का दिन है, अगर देखें किश्तवाड़ में भी कितने हालात ख़राब हुए और उसी के साथ वहाँ पे बादल फटा और कई जानें चली गई। और इसी के बीच हम आपको ज़िला राजौरी से अपडेट कर रहे हैं और यहाँ पर जो है यहाँ पर भी जो है सैलाबी सूरत हाल हो चुकी है। और आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि किस तरीके से रोड कनेक्टिविटी जो बंद हो गई और कितनी गाड़ियां जो और कितने मुसाफिर दरमांदा हो गए। और ये तमाम सूरत हाल जो है आप ज़िला राजौरी से देख रहे हैं और किस तरीके के हालात यहाँ पर बन गए और सैलाबी सूरत हाल जो है वो यहाँ पर पैदा हो चुकी है। और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जिस तरीके से इंतज़ामिया ने यहाँ पर पहले से ही एक एडवाइजरी जारी कर दी थी और उसी के साथ ही आप देख सकते हैं कि जम्मू कश्मीर पुलिस भी यहाँ पर मौजूद है और तमाम यहाँ के जो हालात हैं वो आप कश्मीर क्राउन पर लाइव देख रहे हैं कि इस वक्त ज़िला राजौरी में जो है वो सैलाबी सूरत हाल जो है वो बनी हुई है। और तमाम NDRF हो, जम्मू कश्मीर पुलिस हो, आर्मी हो या यहाँ के लोकल NGOs और जो लोकल लोग हैं, यहाँ के लोकल नौजवान जो हैं वो भी यहाँ पर शाना बशाना इंतज़ामिया के साथ खड़े हैं और हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि किसी जानी कोई भी जान जो है वो नुकसान ना हो। और लोगों को ये हदायत दी जाती है कि कोई भी दरिया के पास ना जाए। और इस वक्त मैं मैन मुगल रोड पे मौजूद हूँ, आप देख सकते हैं कि सड़क में कितना पानी। मैं कैमरामैन से गुजारिश करूँगा कि दिखाएं कि कितना पानी है यहाँ पर और किस तरीके के हालात पैदा हो चुके हैं। सैलाबी सूरत हाल जो है वो हम अपने कैमरे में कैद कर रहे हैं। और इस वक्त का सबसे बड़ा अपडेट यही है कि राजौरी और पुंछ और उसके साथ साथ अगर हम देखें खिता चनाब, पीर पंजाल के साथ साथ खिता चनाब में भी जो है वो सैलाबी सूरत हाल बनी हुई है। और तमाम राहतकारी जो हैं वो इस वक्त मैदान में हैं, ग्राउंड ज़ीरो पर हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह कश्मीर क्राउन की टीम ग्राउंड ज़ीरो से आपको तमाम अपडेट कर रही है। आप जुड़े रहें कश्मीर क्राउन के साथ। अल्लाह हाफिज़। Rakib Sir's Excellence Paripura Srinagar offers coaching for 11th, 12th Arts and Commerce all subjects with Valley's top faculty on board. Visit Rakib Sir's Excellence Paripura Srinagar. Call on 9622 888 333 9469 888 333.